Hello everyone. Today I will discuss about IIT BHU workshop Tech Fest and Varanasi trip. And this presentation and project is given by our honorable director, sir, Neeraj sir. So journey started from Patna to Varanasi with 300 students of Simesian family for attending their workshop Tech Fest, IIT BHU and Varanasi trip. There, all the students are attending to different workshops like cyber security and ethical hacking, ChatGPT, game development, IoT, robotics, data science, and cloud computing. And I also attend their cyber security and ethical hacking workshop. So I will explain about all the things one by one. So what is the real meaning of cyber security and ethical hacking? Just here all the information are available, but I explain in various words. Know any difference have cyber security and ethical hacking, but little different. Cyber security through any person can use for security purpose. Whenever any people attack any target system, any company, so security purpose, we can say use for cyber security. And ethical hacking is the same, but some people are finding vulnerability, and through this finding vulnerability and weakness, and they have to target some another system and website. So ethics means legally, and legally, if you done any work legally, then you can say no different cyber security. And if you illegally work anything, then those work are we can say ethical hacking, sorry, attackers. So one by one, I will discuss about some tools are here which I learned from there, like this sitemap XML. This online tool, attackers basically use this tool for finding the more and more gathering information. If any hackers gathering more and more information, then after he will attack and target any system. अदरवाइज कोई भी ऐसा अटैकर है जो कि बिना अटैकर्स जैसे कोई भी इंफॉर्मेशन को गैदर किए बिना वो किसी भी सिस्टम को टारगेट नहीं कर सकता है. सो साइट मैप डॉट एक्सएमएल बहुत ही बेहतरीन टूल है जिसके थ्रू अटैकर्स ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन को गैदर करते हैं. एंड नेक्स्ट वन इज आर्काइव डॉट ORG. Through this tool, attacker can gather previous information. This tool basically hackers used to find previous data for that after attackers target any website. Archive.org एक बहुत ही बेहतरीन टूल ऑनलाइन टूल है जिसके थ्रू अटैकर्स प्रीवियस जैसे कोई एक कंपनी स्टेब्लिश हुआ और उस कंपनी में उनका वेबसाइट जो भी होगा और कब बना वो वेबसाइट प्रीवियस बिगिनर्स प्रीवियस लेकर के अभी तक में क्या क्या अपडेट हुआ, तो उन सारे डिटेल को archive.org के थ्रू फाइंड कर सकता है, जो कि अटैकर्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल टूल होता है जिनके थ्रू वो वल्नरेबिलिटी एंड वीकनेस, वल्नरेबिलिटी मीन्स लूप होल मीन्स वीकनेस को फाइंड करता है. एंड नेक्स्ट वन इज Matico.com. इट इज ए पैसिव फूड प्रिंटिंग इंफॉर्मेशन गैदरिंग टूल which we are using for OSINT, open source intelligence. Here in the sense of this tool basically used for finding remotely and publicly information. Here footprinting in the sense, whenever two types of attackers are here, passive and active. Passive here in the sense, through third party, कभी कभी होता है कि कुछ अटैकर्स डायरेक्टली किन्हीं सिस्टम टारगेट को हिट करते हैं और कुछ होता है कि थर्ड पार्टी का यूज करके, लाइक जिससे Matico.com एक टूल है जिसके थ्रू हम बहुत सारी इंफॉर्मेशन को गैदर किए
उनके बाद फिर हम अटैक करेंगे। तो ये मल्टीकोर.कॉम उन चीजों को हेल्प करता है। सॉरी, पेस्टिप का मतलब भी वही होता है कि थर्ड पार्टी के थ्रू। एंड इस टूल के थ्रू हम पब्लिकली कहीं भी डाटा को रिमोटली इन द सेंस दूर से कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं और गैदर कर सकते हैं। एंड नेक्स्ट वन इज हु इज इट इज ए टूल फॉर सर्च अबाउट एनी वेबसाइट, ऑर्गेनाइजेशन, डोमेन नेम, डेट ऑफ क्रिएशन, डेट ऑफ वैलिडिटी इटीसी। इस टूल के थ्रू कब वेबसाइट का क्रिएट हुआ और कब उसका वैलिडेट और कब लास्ट इंडिक डेट है और डोमेन नेम क्या है, उन वेबसाइट के हर एक चीज का पता इस टूल के थ्रू लगता है, जो कि बहुत ही पॉपुलर एंड बेहतरीन टूल है, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट टूल भी है फॉर अटैकर्स। एंड नेक्स्ट वन इज virustotal.com। दिस इज ए वेबसाइट थ्रू दिस वी कैन यूज फॉर अपलोड फाइल एंड यूआरएल, चेक फॉर मालवेयर एंड वायरस। एंड अटैकर्स बेसिकली यूज दिस फॉर डिटेक्ट एंटी वायरस सॉफ्टवेयर एंड मॉडिफाई देयर कोड। अटैकर्स इट इज यूज फॉर ऑल्सो फाइंडिंग वल्नरेबिलिटी। इस टूल के थ्रू, virustotal.com के थ्रू, किसी भी वेबसाइट, जिससे किन्हीं कई बार होता है कि बहुत अच्छे अच्छे लिंक आते हैं और उनको क्लिक करते तो उन पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, बट अटैकर्स जो होते हैं वो इन्हीं सब टूल के थ्रू अपने उनसे डाटा को एक्सेस करता है और उसमें डिबग करते हैं, जिससे वल्नरेबिलिटी का फाइंड पता लगाते हैं और डिबग करते हैं और रिकॉर्ड को गैदरिंग करते हैं virustotal.com के थ्रू। एंड नेक्स्ट वन इज एसक्यूएल इंजेक्शन। एसक्यूएल इंजेक्शन इज ए टाइप ऑफ इंजेक्शन अटैक्स दैट मेक्स इट पॉसिबल टू एग्जीक्यूट मेलिशियस एसक्यूएल स्टेटमेंट्स। अटैकर्स कैन यूज एसक्यूएल इंजेक्शन वल्नरेबिलिटी टू बाईपास एप्लीकेशन सिक्योरिटी मेजर्स। दे कैन आल्सो यूज एसक्यूएल इंजेक्शन ऐड, मॉडिफाई एंड डिलीट। थ्रू दिस टूल किन्हीं भी डेटाबेस या रिकॉर्ड को गैदर करके और उनको मॉडिफाई एंड डिलीट करते अपने हिसाब से, जो कि एक्सेस करके वो अपने वेबसाइट का अपने पास तलक कोई भी इंफॉर्मेशन को गैदर कर सके, जो कि एसक्यूएल इंजेक्शन ही एक बहुत ही बढ़िया टूल है। एंड नेक्स्ट वन इज सम गूगल डायरेक्टरीज। ओके, हैव सम गूगल डायरेक्टरी फाइल पीपीटी इन टाइटल इन यूआरएल व्यूअर लाइव इंडेक्स एचटीएमएल। व्हेन एवर वी कैन यूज एडवांस सर्च लाइक पीपीटी, अगर यहाँ पे फाइल का नाम और पीपीटी फाइल टाइप और पीपीटी दे देंगे तो एडवांस एक्जेप्ट हमें पता हो जाता है कि किस तरह हमें गूगल से हमको डाटा को निकालना होता है। जैसे इन टाइटल है और इन यहाँ पे साइट नेम है, इन टाइटल लगा के और साइट नेम को हम अगर गूगल पे प्रेस कर सॉरी सर्च करते हैं तो हमें एक स्टैंडर्ड क्वालिटी का, एक एडवांस लेवल का सर्च जिनको बोलते हैं, वो हमें मेरे पास आता है, जिससे अटैकर्स इस गूगल डायरेक्टरी का यूज करके वो एडवांस सर्च को से अपना इंफॉर्मेशन को गैदर करते हैं। और ये है इन यूआरएल व्यूअर लाइव इंडेक्स। इस टूल के थ्रू लाइव सीसीटीवी कैमरा देख सकते हैं कहीं से का भी। एंड नेक्स्ट वन है, ये कुछ लिंक है, वी विल सी हैव सम टूल प्रैक्टिकली। लिंक है जो कि इन सारे प्रीवियस जितना हमने डिस्कस किया उन सभी को इन वीडियो में दिखाएंगे। और ये हमारा इस वीडियो का भी लिंक है, जो कि इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में थोड़ा सा इन वीडियो को दिखा देता हूँ कि इस वीडियो 12 मिनट का है, जो कि हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इन वीडियो का लिंक दे देंगे, जो कि आप लोग आसानी से देख सकते हैं, जो कि इन सारे प्रीवियस टूर को हम प्रैक्टिकली यहाँ पे डिस्कस किया है। तो सब थोड़ा सा यहाँ पे ओवरव्यू इनका दिखा देते हैं, इसे आप देख रहे हैं, इसे देखिए। या हमने स्किप करके थोड़ा आप लोग को दिखाया, तो इस टूल को हमने दिखा देंगे इन सॉरी इन इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो फॉर एंडिंग टिल नाउ। सो थैंक यू सो मच।
एंड ऑल द बेस्ट।